अगर दोस्तों आप अपने कंप्यूटर सिस्टम में वाईफाई चलाना चाहते हैं, दोस्तों इस वीडियो में आज मैं आपको एक ऐसे डिवाइस के बारे में बताने वाला हूं जिसका यूज़ करके आप अपने कंप्यूटर सिस्टम में वाईफाई चला सकते हैं। क्योंकि दोस्तों कंप्यूटर में ऐसा कोई सा भी टूल्स या फिर वाईफाई या फिर हॉटस्पॉट का फंक्शन नहीं दिया रहता है जिसका यूज़ करके हम अपने कंप्यूटर में वाईफाई चला सकते हैं। तो कंप्यूटर में वाईफाई चलाने के लिए एक डिवाइस का हेल्प लेना पड़ता है जिसका नाम है वाईफाई अडेप्टर। तो कुछ इस तरह का वाईफाई अडेप्टर दिखता है जो कि इस वीडियो में आज मैं आपको इस डिवाइस का अनबॉक्सिंग करके बताने वाला हूँ और साथ ही साथ इसका इंस्टॉलेशन भी करके बताने वाला हूँ कि कैसे कंप्यूटर में वाईफाई अडेप्टर को इंस्टॉल किया जाता है और जिसका यूज़ करके आप अपने कंप्यूटर में इंटरनेट यूज कर सकते हैं। अपने मोबाइल को हॉटस्पॉट ऑन करके और कंप्यूटर में कनेक्ट करना पड़ेगा जिससे कि आपका जो कंप्यूटर में वाईफाई चलना स्टार्ट हो जाएगा। दोस्तों इसकी पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरुआत करते हैं। तो हाँ गाइस, मैं अंकित गुप्ता आपका स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल में। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों यह डीपी लिंक का वायरलेस एंड नैनो यूएसबी वाईफाई अडेप्टर, यहाँ पर इसका मॉडल नंबर लिखा हुआ है जो कि है N300 USB 2.0। यहाँ पर नीचे की साइड में यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है N300 सॉफ्ट अडेप्टर कवर इंक्लूडेड और ठीक इसकी दूसरी तरफ कुछ डिटेल्स मेंशन किया हुआ है। इस वाईफाई अडेप्टर का मॉडल नंबर, यूएसबी अडेप्टर और ये कहाँ मैन्युफैक्चर हुआ है, इसकी कंपनी क्या है, सभी डिटेल्स इस वाईफाई अडेप्टर का मेंशन किया हुआ है। और ठीक इसके बॉटम में कुछ सिंबल्स दिया हुआ है और इसके राइट साइड में यहाँ पर कुछ फीचर्स लिखा हुआ है, जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है 802.11 NGB कम्प्लीमेंट। और आप इस वाईफाई अडेप्टर को इजी एक्सेस कर सकते हैं अपने कंप्यूटर और लैपटॉप में। आप कहीं भी आप इस वाईफाई अडेप्टर को यूज कर सकते हैं किसी भी डिवाइस में, चाहे वो कंप्यूटर हो चाहे वो लैपटॉप हो। और यहाँ पर लिखा हुआ है डीपी लिंक। और कुछ ज़्यादा नहीं है। अब मैं वाईफाई अडेप्टर को बॉक्स से बाहर निकाल लेता हूँ। तो इसके ऊपर जो प्लास्टिक अटैच है तो इसे मैं रिमूव कर लेता हूँ। दोस्तों यह है यूजर मैनुअल जो कि वाईफाई अडेप्टर को इंस्टॉल करने में बारे में बताया रहता है कि कैसे वाईफाई अडेप्टर को इंस्टॉल करना है। तो इसे मैं साइड में रख देता हूँ। उसके बाद मैं वाईफाई अडेप्टर को निकालता हूँ बाहर। तो यह है डीवीडी जो कि वाईफाई अडेप्टर को इंस्टॉल कैसे करना है, यानी कि इसका सेटअप दिया रहता है वाईफाई अडेप्टर को इंस्टॉल करने के लिए सेटअप दिया हुआ है। अगर ये डीवीडी खो भी जाता है तो सिंपली इसका मॉडल नंबर लिखना होगा जो वाईफाई अडेप्टर का N300 जो है। तो इसके बाद आपको इंटरनेट पे जाना है, वहाँ पे आपको मॉडल नंबर लिखना है, उसके बाद आपको स्टार्टअप लिखना है, उसके बाद इंटरनेट पे आपको सर्च करना है। तो इसका जो स्टार्टअप है वाईफाई अडेप्टर का वो आपको इंटरनेट पे मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये है वाईफाई अडेप्टर, यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंस दे रखे हैं तो आप पढ़ भी सकते हैं। तो मैं इसे बाहर निकाल लेता हूँ वाईफाई अडेप्टर को। तो कुछ इस तरह से पैक हुआ आपको मिलेगा प्लास्टिक के अंदर। तो इसे मैं बाहर निकालना है। तो दोस्तों ये है डीपी लिंक का वाईफाई अडेप्टर जो कि आपको इस तरह से देखने को मिलेगा। इसके बैक साइड में यहाँ पे आपको इस तरह देखने को मिलेगा ब्लैक कलर का। और इसका जो कैप है इसको मैं रिमूव कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से आपको यूएसबी अडेप्टर देखने को मिलेगा। तो इस डिवाइस को आप किसी भी कंप्यूटर में आप इंस्टॉल कर सकते हैं। तो दोस्तों अब मैं आपको इस अडेप्टर को आप इंस्टॉल करके बताता हूँ कि कैसे इंस्टॉल किया जाता है। तो मैं इस अडेप्टर को अब मैं यूएसबी में लगाऊंगा और जो इसका जो सेटअप दिया है, जो कैसेट डीवीडी है, उसको मैं डीवीडी राइडर में लगाऊंगा। सीपीयू का जो डीवीडी राइडर होता है उसमें मैं इंस्टॉल कर लूँगा। तो उसके बाद मैं आपको इसका इंस्टॉल करके बता देता हूँ। तो अब मैं आपको ले चलता हूँ डेस्कटॉप स्क्रीन पर। तो दोस्तों मैंने वाईफाई अडेप्टर को डीवीडी को अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल कर लिया है। इंस्टॉल करने के बाद आपको माई कंप्यूटर पर जाना है और यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखेगा ऑप्टिकल ड्राइव का, इस पर आपको डबल क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखेगा ऑटो रन, इस पर आपको क्लिक करना है। तो इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा डीपी लिंक का इंस्टॉल करने के लिए। यहाँ पे कुछ ऑप्शन दिए गए हैं। तो इसके बाद यहाँ पे इंस्टॉल पे क्लिक करना है, उसके बाद यहाँ पे एग्री पे क्लिक करना है। तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पे आपको चेक करना है, उसके बाद स्टार्ट पे क्लिक करना है। स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद ये इंस्टॉल होना प्रोसेस हो जाएगा, इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे कुछ टाइम लग रहा है इंस्टॉल होने में। तो जल्दी से मैं इंस्टॉल कर लेता हूँ। इंस्टॉल होने के बाद यहाँ पे कंप्लीट पे क्लिक करना है। तो इंस्टॉल होने के बाद आपको अपने मोबाइल का हॉटस्पॉट ऑन करना है। फिर उसके बाद यहाँ पे नेटवर्क पे क्लिक करना है, जो कंप्यूटर का नेटवर्क होता है उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च करना है। जो भी आपका जो वाईफाई का नेम है वो यहाँ पे इस बॉक्स में आपको दिखेगा। तो वाईफाई हॉटस्पॉट ऑन करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च करना है। तो जितने भी वाईफाई का जो हॉटस्पॉट है वो यहाँ पे आपको नेम दिखेगा। तो यहाँ पे मेरा वाईफाई सर्च हो चुका है जो कि है रेड के नाम से। तो इस पर आपको एक बार क्लिक करना है और यहाँ पे आपको कनेक्ट पे क्लिक करना है। कनेक्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो भी आपका वाईफाई का पासवर्ड है यहाँ पे आपको डालना है। डालने के बाद ये कनेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सक्सेसफुली कनेक्ट हो चुका है। तो मैं आपको चेक करके दिखा देता हूँ कि इंटरनेट चल रहा है या नहीं चल रहा है। तो यहाँ पे मैं गूगल क्रोम को ओपन करूँगा। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं
मैं यहाँ पे YT लिखता हूँ यूट्यूब, तो यूट्यूब यहाँ पे ओपन हो चुका है, जो कि सक्सेसफुली मेरे कंप्यूटर में इंटरनेट चल रहा है। दोस्तों आपने देखा कि कैसे वाईफाई अडोप्टर को इंस्टॉल करना है, तो इसका जो DVD है कैसे इंस्टॉल करके इंस्टॉल करना है, जो कि मैंने आपको बताया। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही अपने दोस्तों का शेयर करें। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।